फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ चटपटा चिकन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि नाम से ही आपको पता चल गया होगा, ये चटपटा चिकन आज मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। देखते हैं चटपटा चिकन कैसे बनता है। सबसे पहले तेल डालते हैं। तेल गर्म होने के बाद इसमें हाफ चम्मच चीनी डालते हैं। चीनी डालने से इस चिकन का स्वाद और रंग दोनों ही बेहतर होने वाला है। अब 4 से 5 प्याज को रफली चॉप्ड करके डालते हैं। इसे हल्का ही भूनना है और धीमी आंच पर इसे पकाते रहना है। अब 400 ग्राम चिकन को डालते हैं और इसे धीमी आंच पर भूनते हैं। इसे मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसे छोटे पीस में मैंने कट कर लिया है। आप चाहे तो इसे बड़े टुकड़े में भी रख सकते हैं। अब इसमें हल्दी पाउडर 1 चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर डालते हैं और भूनते हैं। हाफ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ कम ही डाला है क्योंकि इसे बच्चों के लिए बना रही हूँ। इसके बाद मैंने इसमें 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और इसे धीमी आंच पर भूनना है। मसाले वाले पानी को भी हमने इसमें ढोक कर डाला है ताकि वो वेस्ट ना हो जाए। इसमें हाफ कप से भी कम पानी डाला है। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं और इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। और मिलाएं।
चिकन को छोटे पीस में कट करने के वजह से ये जल्दी गल जाता है, इसलिए मैंने इसे छोटे पीस में कट किया है। और इसे ढककर 10 मिनट पकाते हैं। इसके बाद इसमें छोटे टुकड़ों में कटे हुए कैप्सिकम को डालते हैं। चिकन गल चुका है, अब हम इसमें डालते हैं सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स। तो ये रहा हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस बच्चों को बहुत ही पसंद है और मैं बच्चों के लिए ही बना रही हूँ, तो आप इसमें ज़रूर डालें। इससे इस चिकन का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ेगा। आप इसे स्किप मत कीजिएगा। आप इसे एक बार ट्राई करके देखिए और फिर हमें कमेंट करके बताइए कि आपको कैसे लगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस सॉस डालकर हमें और 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह से पकाना है। देखिए, चीनी डालने के वजह से इस चिकन का कलर कितना खुलकर आया है, कितना अच्छा लग रहा है। सिर्फ कलर में ही नहीं, आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए। ये स्वाद में बहुत ही चटपटा अपने नाम के अनुसार ही है। मैं इसमें पानी नहीं डालूंगी, मैं इसे ऐसे ही सर्व करूंगी। तो देखिए, मैंने सर्व कर दिया है। देखिए, इसका कलर देखिए, कितना खूबसूरत कलर आया है। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें।